Hello students, welcome to my YouTube channel Integrated Physics Studies IPS. এতে মু অলরেডি প্লাস 2 সেকেন্ড ইয়ার সিলেবাস কমপ্লিট করে সারছি এবে মু প্লাস 3 CBCS অনলাইন ক্লাসেস রো ভিডিওস গুড়া আপলোড করিবি। যদি ভাল লাগিলা তাহলে লাইক কর দেবো এবং সাবস্ক্রাইব কর দেবো। যো ভিডিওস গুড়া মু আপলোড করিবি তার নোটিফিকেশন পাই এটি বেল আইকন কো অল রে সেট কর দেবো। গোটে ইম্পর্টেন্ট জিনিস ভিডিওস রো উপরে এটি যো 3 ডটস দেখুছ তার কোয়ালিটি এটি দেখো বাই ডিফল্ট 360 আছে তুমি তাকু বড়াই মধ্যে পারিবো। এটি অ্যাডভান্স রে ক্লিক করি তুমি রেজলুশন বড়াই পারিব। প্রতি ভিডিওস রে মু পিডিএফ লিংক দেবি তাকু এটি ড্রপ ডাউন লিস্টরু তুমি ক্লিক করে ডাউনলোড মধ্য করে পারিব পিডিএফ কু। লাস্টরে এটি যে মোর চ্যানেল নেম অছি ইয়াকু ক্লিক করে তুমি এটি প্লে লিস্ট কু যাই মু প্রতি ভিডিওস কু ইউনিট ওয়াইজ এজ পার সিলেবাস সাজাই কি রাখিতিবি তুমি সার্চ করে পারিব। ওকে, থ্যাংক ইউ। হ্যালো স্টুডেন্টস, আজির টপিক রে আমি ট্রান্সপোর্ট ফেনোমেনন র সেকেন্ড পার্ট রে থর্মাল কন্ডাক্টিভিটি বা থর্মাল কন্ডাকশন বিষয়ে পড়িবা, বুঝি দ ট্রান্সপোর্ট অফ এনার্জি। তো দেখো গোটে ଗ୍ୟାସ୍ ରେ ଯେଉଁ ହିଟ୍ର କଣ୍ଡକ୍ସନ୍ଟା ହେଇଥାଏ ସେଇଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ମଲିକୁଲାର ପ୍ରୋସେସ୍। ଓକେ, ଗ୍ୟାସ୍ର ହଟର୍ ରିଜନ୍ରେ ଯେଉଁ ମଲିକୁଲ୍ସ ମାନେ ଥିବେ ଦେ ୱିଲ୍ ହ୍ୟାଭ୍ ଗ୍ରେଟର ଆଭରେଜ୍ ଏନର୍ଜି ଏଜ୍ କମ୍ପେୟାର୍ଡ ଟୁ ଦ କୋଲ୍ଡର ରିଜନ୍ ମଲିକୁଲ୍ସ। ତେଣୁକରି ଦେ ୱିଲ୍ ଲୁଜ୍ ଦିସ୍ ଏକ୍ସେସ୍ ଏନର୍ଜି ବାଇ ଇମ୍ପାର୍ଟିଂ ଇଟ୍ ଟୁ ଦ କୋଲ୍ଡର ମଲିକୁଲ୍ସ ବାଇ ମିନ୍ସ ଅଫ୍ କୋଲିଜନ୍। ସୋ ହଟର୍ ରିଜନ୍ରେ ଥିବା ମଲିକୁଲ୍ଟା କୋଲାଇଟ୍ କରିବ କୋଲ୍ଡର ରିଜନ୍ରେ ଥିବା ମଲିକୁଲ୍ ସହିତ ଆଣ୍ଡ ଇଟ୍ ୱିଲ୍ ଲୁଜ୍ ଇଟ୍ସ energy. Thus, this thermal conduction is the transport of energy which is resulting in from the molecular motions. Okay, ଆଉ ଏଇ ଥର୍ମାଲ କଣ୍ଡକ୍ଟିଭିଟିର ଫେନୋମେନନକୁ ଆମେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିପାରିବା ଜଷ୍ଟ ଲାଇକ୍ ସେମ୍ ଏଜ୍ ୟୋର୍ ଭିସ୍କୋସିଟି, ଯେଉଁଟା ଆମେ ପ୍ରିଭିୟସ୍ କ୍ଲାସ୍ରେ କରିଥିଲା। ସୋ ଫର୍ ଦିସ୍ ଲେଟ୍ ଅସ୍ ସି ଦ ଫିଗର୍। ଏଜ୍ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ସି, ଏଠି ଆମେ ଯେଉଁ ଗ୍ୟାସ୍ଟାକୁ ନେବା ୱିଲ୍ କନ୍ସିଡର୍ ଇଟ୍ ଟୁ ବି ଏଟ୍ ରେଷ୍ଟ। ସପୋଜ୍ ଆମେ ତିନିଟା ଲେୟାର ନେଲା ଏ ବି ଏଲ୍ ଏମ୍ ସି ଡି। ଓକେ, ଲେଟ୍ ଦିଜ୍ ଥ୍ରୀ ବି ହରିଜଣ୍ଟାଲ ପ୍ଲେନ୍ସ ଇନ୍ ଦ ଗ୍ୟାସ୍ ସଚ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦ ଟେମ୍ପରେଚର୍ ଇନକ୍ରିଜେସ୍ ଏଜ୍ ୱି ଗୋ ଫ୍ରମ୍ ଦ ପ୍ଲେନ୍ ଏ ବି ଟୁ ସି ଡି ଥ୍ରୁ ଏଲ୍ ଏମ୍। ଏଲ୍ ଏମ୍ ହେଉଛି ଇଣ୍ଟରମିଡ଼ିଏଟ୍ ଲେୟାରଟା। ଓକେ, ସୋ ଯଦି ଏଠି ଟେମ୍ପରେଚର୍ଟା ଇନକ୍ରିଜ୍ କରୁଛି ମାନେ ନିହାତି ଭାବରେ ଏନର୍ଜି ବି ଇନକ୍ରିଜ୍ କରିବ, ବିକଜ୍ ୱି ନୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଏନର୍ଜି ଇଜ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଟେମ୍ପରେଚର୍। ଓକେ, ଆଚ୍ଛା, ନାଓ ଦିସ୍ ମିନ୍ସ ଦ ଗ୍ୟାସ୍ ଏବଭ୍ ଦ ପ୍ଲେନ୍ ଏଲ୍ ଏମ୍, ଓକେ, ଏଲ୍ ଏମ୍ ଉପରେ ଥିବା ପ୍ଲେନ୍ରେ ଯେଉଁ ଗ୍ୟାସ୍ଟା ରହୁଛି ତା'ର ଯଦି ଆମେ ଆଭରେଜ୍ କାଲକୁଲେଟ୍ କରିବା then it will be at higher temperature, suppose it is T1, then it will be at higher temperature than the gas which is below this layer LM. It is T2, then T1 must be greater than T2. Okay, now let the planes A, B and C, D, these are at a distance equal to your mean free path, that is lambda. Okay, so ଇଣ୍ଟରମିଡ଼ିଏଟ୍ ପ୍ଲେନ୍ ଯେଉଁ ରହିଲା ଏଲ୍ ଏମ୍, ଏଇଟା ଲାମ୍ବଡ଼ା ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବା ମିନ୍ ଫ୍ରି ପାଥ୍ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସରେ ଅଛି ଫ୍ରମ୍ ଦ ଅପର୍ ଆଣ୍ଡ ଲୋୟର୍ ଲେୟାର୍, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ବି ଆଣ୍ଡ ସି ଡି। ଦସ୍ ଦ କାଇନେଟିକ୍ ଏନର୍ଜି ଅଫ୍ ଥର୍ମାଲ ଏଜିଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଗ୍ୟାସ୍ ମଲିକ୍ୟୁଲ୍ସ ଏବଭ୍ ଦ ପ୍ଲେନ୍ ଏଲ୍ ଏମ୍ ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ଦେଟ୍ ଅଫ୍ ଦ କାଇନେଟିକ୍ ଏନର୍ଜି ଅଫ୍ ଦ ଥର୍ମାଲ ଏଜିଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଗ୍ୟାସ୍ ମଲିକ୍ୟୁଲ୍ସ ବିଲୋ ଦ ପ୍ଲେନ୍ ଏଲ୍ ଏମ୍। ଓକେ, ନାଓ ଅନ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଥର୍ମାଲ ଏଜିଟେସନ୍ ଦେୟାର୍ ୱିଲ୍ ବି ଅ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଆଲ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ଅଫ୍ ମୋର୍ ଏନର୍ଜେଟିକ୍ ମଲିକ୍ୟୁଲ୍ସ ଡାଉନୱାର୍ଡ ଆକ୍ରସ୍ ଏଲ୍ ଏମ୍। ଯେମିତି ଆମେ ଉପରେ ଡିସ୍କସନ୍ କଲା ଯେ ହଟର୍ ରିଜନ୍ରୁ କୋଲ୍ଡର୍ ରିଜନ୍ ଆଡ଼କୁ ଏନର୍ଜି ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ହେଉଛି, ତେଣୁକରି କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସ୍ଲି ଏହି ହିସାବରେ ଯେଉଁ ରିଜନ୍ରେ ଟେମ୍ପରେଚର୍ କମ୍ ଅଛି ବା ହିଟ୍ କମ୍ ଅଛି ସିଆଡ଼କୁ ଏନର୍ଜିର ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ହେଉଛି। ଓକେ, ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଟେମ୍ପରେଚର୍ ଅଫ୍ ଗ୍ୟାସ୍ ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ଏବଭ୍ ଏ ବି, ଏବଭ୍ ଏ ବି ଇଜ୍ ଫଲିଂ ହ୍ୱାଇଲ୍ ବିଲୋ ଇଜ୍ ରାଇଜିଂ, ବିଲୋ ଏ ବି ଇଜ୍ ରାଇଜିଂ। ଓକେ, ସୋ ଏଇ ହିସାବରେ ଆମର ଯେହେତୁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ହେଉଛି ଏନର୍ଜି, ସୋ ଏ ବିର ଉପରେ ଯେଉଁ ଗ୍ୟାସ୍ର ପୋର୍ସନ୍ଟା ରହିଲା ତା'ର ଟେମ୍ପରେଚର୍ କମୁଛି, ଏ ବିର ତଳେ ଯେଉଁ ଗ୍ୟାସ୍ର ପୋର୍ସନ୍ ରହିଲା ତା'ର ଟେମ୍ପରେଚର୍ଟା ବଢ଼ୁଛି। ଓକେ, ଇନ୍ ଅଦର୍ ୱାର୍ଡ଼ସ୍ ଦ ଗ୍ୟାସ୍ ଇଜ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟିଂ ହିଟ୍ ଡାଉନୱାର୍ଡ ଆକ୍ରସ୍ ଏଲ୍ ଏମ୍ ହୁଚ୍ ଇଜ୍ କଜିଂ ଏନ୍ ଇକ୍ୱାଲିଟି ଅଫ୍ ଟେମ୍ପରେଚର୍
थ्रू द होल मास। ओके नाउ सपोज आम कहला स्मॉल एन टू बी द नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पर यूनिट वॉल्यूम, सी बार हो गला एवरेज वेलोसिटी मानकर ड्यू टू द थर्मल एजिटेशन विथ व्हिच दे आर कॉन्स्टेंटली मूविंग इन ऑल डायरेक्शन। नाउ सपोज दैट वन थर्ड ऑफ द मॉलिक्यूल्स आर मूविंग इन ईच ऑफ द थ्री डायरेक्शन पैरेलल टू द थ्री कोऑर्डिनेट एक्सिस। माने एठी फिगर रे देख जमती अच्छी एठी आमर कोऑर्डिनेट एक्सिस है एठी एक्स एक्सिस दिस इज जेड एक्सिस दिस इज वाई एक्सिस। ओके सो जो तीन टा एक्सिस को आम हिसाब से क्लासीफाए करदे प्रत्येक एक्सिस आड़क आम भाविबा जे तीन भागर भागे मॉलिक्यूल्स मूव करुँचंती। नाउ सपोज एठी आम एक्स एक्सिस आड़क मूव करुची तेबे ए साइड रे एक्स डैश एक्सिस भी अच्छी तेणु पुणी एई तीन भागर भागे जो एक्स एक्सिस आड़क मूव करुथिला एक्स एक्सिस आड़क माने पॉजिटिव एक्स एक्सिस आड़क तार अधा नेगेटिव एक्स एक्सिस माने एक्स डैश एक्सिस आड़क तार अधा माने एबे ही गला छ भागर भागे। ओके से जिनसटा एठी मेंशन हो देख सो दैट ऑन एन एवरेज 1/6 ऑफ द मॉलिक्यूल्स मूव पैरेलल टू एनी वन एक्सिस इन वन पर्टिकुलर डायरेक्शन। ओके केवल एक्स एक्सिस कहले मे बी सेटा पॉजिटिव डायरेक्शन भी हो पारे नेगेटिव डायरेक्शन भी हो पारे। सो जदि आम केवल पॉजिटिव डायरेक्शन कह एक्स एक्सिस रो ताले छ भागर भागे मॉलिक्यूल्स मूव करुचंती पैरेलल टू दिस पॉजिटिव एक्स एक्सिस। देयरफॉर द नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स क्रॉसिंग द प्लेन एल एम अपवर्ड और डाउनवर्ड पर यूनिट एरिया पर सेकेंड इटा हिजब एन सी बार बाय सिक्स। ओके नाउ लेट अस से कैपिटल ई बी द एनर्जी ऑफ ईच मॉलिक्यूल इन द प्लेन एल एम जोटा इंटरमीडिएट प्लेन आउ डी बाय डी जेड हो गला एनर्जी ग्रेडियंट माने रेट ऑफ चेंज ऑफ एनर्जी विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस इन अपवर्ड डायरेक्शन व्हिच इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन एल एम। ओके ताले एबे अपर प्लेन सी डी जोटा अच्छे से एनर्जी एट ईच मॉलिक्यूल एट दिस अपर प्लेन सी डी हो के ना ई प्लस लामड़ा डी बाय डी जेड एट फैक्टर गोटे एड हम बिकज सी डी प्लेनटा एल एम रु ऊपर अच्छी सो इट विल हैव ग्रेटर एनर्जी। एटी लामड़ा होगा जमी कही डिस्टेंस ऑफ ईच प्लेन ए बी एंड सी डी फ्रॉम द इंटरमीडिएट प्लेन एल एम व्हिच इज नथिंग बट द मीन फ्री पाथ। सिमिलरली जो लोअर प्लेन अच्छी ए बी तापाई एबे जदि आम प्रत्येक मॉलिक्यूल रो एनर्जी देखा ई प्लेन रे ताले एटा एल एम टू कम एनर्जी रहिबो तेणु ई माइनस लामडा डी ई बाय डी जेड। ओके नाउ द एनर्जी व्हिच इज कैरिड डाउनवर्ड बाय द मॉलिक्यूल्स क्रॉसिंग यूनिट एरिया ऑफ द प्लेन एल एम पर सेकेंड फ्रॉम द प्लेन सी डी सी डी माने अपर प्लेन रु एल एम आड़क डाउनवर्ड जो मॉलिक्यूल माने क्रॉस करुचंती मूव करुचंती तांको पई एबे एनर्जीटा हिजबो केते जेमती आमे कैलकुलेट करथिला जे टोटल रो एवरेज बार करथिले 6 भागर भागे 1/6 होतला तेणु करी 1/6 एन सी बार दिस इज द नंबर आउ एटा हला एनर्जी ऑफ ईच मॉलिक्यूल एट द प्लेन सी डी। ओके सिमिलरली द एनर्जी which is carried out upward by the molecules crossing unit area of the plane lm per second from the plane ab hijbo kete this is the number of molecules aw eta hala ab re thiba pratyek molecule ro energy। okay tale be total energy jota transfer houchi obviously transport hebo kete resultant ta bharibo downward re। okay so the net energy which is transferred downward per unit area ऑफ द प्लेन एल एम पर सेकेंड ये दुईटा को आम डाउनवर्ड को नहीं जावा एटी पॉजिटिव आउ जोटा अपवर्ड थिला ताकु नेबा आम देख नेगेटिव ए बी पाई अपवर्ड थिला तेणु एटी आम नेगेटिव नेबा जेतेबेले आम रिजल्टेंट बाहर करुचु। ओके सो एटा आसिला ताकु एबे सॉल्व करले यार वैल्यूटा आसिला 1/3 एन सी बार लामडा डी ई बाय डी जेड। ओके अच्छा तबे ए जो मॉलिक्यूलर हीट एनर्जी या को हम एक्सप्रेस करि परबा विथ रेस्पेक्ट टू टेम्परेचर यार वैल्यू हबो ई इक्वल टू एम सी भी टी एम हेगला एठी मॉलिक्यूलर मास सी भी हेगला स्पेसिफिक हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम
which is expressed in terms of joule per kg degree Celsius, our T hegla absolute temperature. Tale net energy which is transferred downward across unit area of the plane Lm per second, your value jota ame upare pai thila sethi ame e jagare replace kar daba mcvt. अच्छा एम हो ची कांस्टेंट सी भी मध्य कांस्टेंट एटा बाहर को पड़े आसीला डी बाय डी जेड ऑपरेट हला टेंपरेचर टी ऊपर ओके नाउ एटा पाइला हमें कोनो नेट एनर्जी जोटा की डाउनवर्ड ट्रांसफर हो ची. अच्छा हमको दरकार कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी व्हिच इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ दिस नेट एनर्जी व्हिच इज ट्रांसफर्ड पर यूनिट एरिया पर सेकंड टू द टेंपरेचर ग्रेडिएंट व्हिच इज डी टी बाय डी जेड. सो यही क्वांटिटी सहित आम डी टी बाय डी जेड डिवाइड करदे तो तले उपर डी टी बाय डी जेड देख ये सामान अच्छे कैनसल आउट होगा. सो फाइनाली कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी के कम्स आउट टू बी 1/3 एम एन सी बार लामड़ा सी भी व्हिच इज कैन बी रिटन एज 1/3 रो सी बार लामड़ा सी भी ये रो होगा इक्वल टू एम एन व्हिच इज द डेनसीटी अफ गैस. अच्छा लामड़ा हूँ ये मीन फ्री पाथ यार एक्सप्रेशन आम जानी 1/√2 पाए एन डी स्क्वायर ताको भी जो पुट करें सल्व करा तो के रैल्यू आस लाइक दिस एबे यही थर्मल कंडक्टिविटी कोफिशिएंट के रो वैल्यू आम पाइला ताको जदि आम जो कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी पाई प्रीवियस जो विस्कोसिटी देखुला आम ट्रांसपोर्ट फेनोमेना रो फर्स्ट पार्ट सो से वैल्यूटा आसला इटार दिस मच. सो ये केवल देख गोटे एक्स्ट्रा फैक्टर अच्छी सी भी. सो कंपेयर करले के आउ एन को आम लिखिपर के बाय इटा एक्चुअली इटा एन नुहटा इटा हम सो के बाय इटा इज इक्वल टू सी भी ओके बट हाउ एवर ये रिलेशनटा आम पाइला इट विल नॉट होल्ड गुड विद द एक्सपेरिमेंटल डाटा बिकॉज इटा केवल से दूर जाए एग्रीमेंट ओनली इफ all the heat supplied is converted into kinetic energy of translation which is not possible tenu tikke yaku correction karibaku padila according to chapman and enskog yaku correction emane karile yar value jota ki corrected value asila k equal to epsilon eta cv eti epsilon ro value hela 1/4 9 gamma minus 5 गामा होची एठी रेशियो ऑफ द टू स्पेसिफिक हीट सीपी बाय सीभी ओके ताले के रो वैल्यू आम लिखी परिबा एज 1/3 इप्सिलॉन गामा सी लामडा सीभी ओके एटा आउ गोटे बहिरु आणी के एठी पेस्ट करिची ओके. सो लेट अस नाउ फाइंड आउट व्हाट विल बी द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन द कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी के. देख ऊपर जो आम रिलेसनटा पाई फर द वैल्यू ऑफ कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी से थिला के इक्वल टू 1/3 एम एन सी सी भी लामडा लामडा बा मीन फ्री पाथर वैल्यू आम पुट करदे तले ऊपर स्मॉल एन कैनसल आउट होगा. सो फाइनली वी आर गेटिंग के इक्वल टू एम सी सी भी बाय 3√2 पाए सिग्मा स्क्वायर. गोटे जिनस लक्ष्य कर ऊपर एक्सप्रेशन रे एठी सी बार थिला ओके यहाँ जेहतु आउ गोटे बहि नहीं केवल सी लिखाई. सिमिलरली एटी जो मीन फ्री पाथ एक्सप्रेशन रे ऊपर स्मॉल डी थिला एटी सिग्मा लिखाई एका जिनस केवल अलग अलग टिके स्लाइट डिफरेंस इन द नोटेशन. अच्छा ए स्पेसिफिक हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम सी भी आम जानू इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ एब्सोल्यूट टेम्परेचर. सो फ्रॉम दिस रिलेशन वी कैन से द कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी के विल ऑल्सो बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ एब्सोल्यूट टेम्परेचर. तामाने विथ इनक्रीज इन द वैल्यू ऑफ टेम्परेचर द कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी विल ऑल्सो इनक्रीज ओके. देन इफेक्ट ऑफ प्रेशर ऑन के देखो आम रिलेशन पाइला के इक्वल टू इप्सिलॉन ईटा सी भी ए जो तीन टा क्वांटिटी इप्सिलॉन ईटा आउ सी भी ऑल दीज आर इंडिपेंडेंट ऑफ प्रेशर हेन्स वी कैन से द कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी के शुड ऑल्सो बी इंडिपेंडेंट ऑफ pressure. Then finally let us see the largest thermal conductivity for the case of hydrogen. So for this we will again consider the expression for the coefficient of thermal conductivity which is equal to 1/3 rho c lambda cv.
लामडार वैल्यू अगेन पुट कर देला परे एठी ए जो रो हैला व्हिच इज द प्रोडक्ट ऑफ एम एन सो एन तळे उपरे कैंसिल आउट होई जबो फाइनली वी आर गेटिंग 1/3√2 एम सी सी बी बाय पाई सिग्मा स्क्वायर अच्छा ए एक्सप्रेशन टा आसीला फॉर द वैल्यू ऑफ वन सिंगल मॉलिक्यूल सपोज हमें एवोगाड्रोस नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कंसीडर करला सेही हिसाब रे जदी एक्सप्रेशन लिखिबा सपोज कैपिटल एम हे गला मॉलिक्यूलर वेट आउ कैपिटल एन हैला एवोगाड्रोस नंबर ताले ए एम को हमें रिप्लेस कर देबा विद द रेशियो एम बाय एन सिमिलरली ए स्पेसिफिक हीट सी बी विल बी द मोलर स्पेसिफिक हीट सो दैट इट विल बी रिप्लेस्ड बाय सी बी बाय एम ओके एबे देखो तळे उपरे कैपिटल एम कैंसिल आउट हे गला अच्छा सो एक्सप्रेशन हमर आसीला के इक्वल टू 1/3√2 सी बी बाय पाई एन सिग्मा स्क्वायर इनटू सी अच्छा ए रिलेशन रे को क्वांटिटी उपरे के डिपेंड करजी ना सी भी एन सिग्मा आउ सी बाकी सब क्वांटिटी कांस्टेंट अछि तबे ए एन मध्य गोटे कांस्टेंट बिकॉज इट इज द एवोगाड्रोस नंबर अच्छा गोटे डाई एटॉमिक गैस पई द वैल्यू ऑफ ग्राम मॉलिक्यूलर स्पेसिफिक हीट सी भी will be same for all the gases and its value will be equal to 5/2 R okay and finally if we take the molecular diameter sigma or small d jota upar dekhutla ame taku jodi ame saman naba pratyek molecule pai okay then kebal ei c upare depend karibo ei jo coefficient of thermal conductivity k will be proportional to c okay I see होची नथिंग बट द एवरेज स्पीड ऑफ द मॉलिक्यूल्स व्हिच इज गिवन बाय द स्क्वायर रूट ऑफ 8 kT बाय पाई एम ओके सो एठी हैला जो के स्मॉल के एटा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट दिस शुड बी स्मॉल ओके एटा होची बोल्ट्जमैन कांस्टेंट आउ ए रिलेशन रू आमे जानि पर्छु जे द कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ द मॉलिक्यूलर मास ऑफ द गैस ओके तेणु जदि एई रिलेशन को आमे लक्ष्य करिबा जो गैस रो मॉलिक्यूल रो मासटा सबुठु कम रहइबो ता पई कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी सबुठु मैक्सिमम रहइबो ओके ता माने आमे जदि देखिबा पीरियोडिक टेबल ताले मास ऑफ मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन विल बी द लीस्ट अमंग द डायटोमिक गैसेस ओके सो द थर्मल कंडक्टिविटी के ऑफ हाइड्रोजन गैस विल बी ग्रेटेस्ट एट a given temperature. Okay. Thank you.